क्या दोस्तों आपके फ़ोन की भी पहले से आवाज़ कम हो गई है? जी हाँ दोस्तों, जब हम अपने फ़ोन को स्टार्टिंग में खरीदते हैं तो उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन दोस्तों जैसे ही वो पुराना होता जाता है तो हमारे फ़ोन की जो है आवाज़ कम होने लगती है। क्या दोस्तों आपके फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है? अगर दोस्तों आपके फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो इस वीडियो को देखकर आप भी अपने फ़ोन की आवाज़ जो है वो 50 से 60-70 गुना बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ा सकते हैं? तो बंद नहीं मेरे साथ वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर दोस्तों आपके फ़ोन की भी आवाज़ कम होगी तो इसके लिए आपको करना क्या होगा। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पर आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेनी है। जी हाँ दोस्तों, उससे क्या होगा, आपके जो फ़ोन की आवाज़ है वो 100 गुना बढ़ जाएगी। वो कैसे बढ़ेगी दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है, इस तरीके से अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च बार में आपको लिखना है दोस्तों, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है वॉल्यूम बूस्टर। जैसे दोस्तों मैंने पहले से लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको इस तरीके से वॉल्यूम बूस्टर सर्च कर लेना है। सर्च करते दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, काफ़ी सारी एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी। हम यहाँ पर थोड़ा करीब करके आपको दिखा दूँ। यहाँ पर वॉल्यूम बूस्टर के नाम से काफ़ी सारी एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगी, लेकिन दोस्तों इसमें से आपको इन सभी में से एक को चुनना है। वो कौन सी एप्लीकेशन दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके आगे प्लस सा बना हुआ है, इसको आपको टच करना है और यहाँ से इसको आप क्या करेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये वाली एप्लीकेशन आप इसका फ़ोटो भी ले सकते हो स्क्रीनशॉट लेके, और यहाँ से आप इसको क्या करेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे अपने फ़ोन में। अब दोस्तों जैसे ही अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लोगे, अब मैं आगे आपको प्रोसेस बताने वाला हूँ आप कैसे अपने फ़ोन में इसका इस्तेमाल करना। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर आओगे, यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते दोस्तों कुछ तरह का इंटरफेस आपके फ़ोन पर शो होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ से इसको ऑन कर लेना है, या दोस्तों ऑटोमेटिक ये ऑन हो जाता है। अब दोस्तों हमने यहाँ से इसको ओपन कर लिया है। अब दोस्तों मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, मैं इसको पीछे करूँगा तो आवाज़ कम हो जाएगी, यहाँ पर मैं इसको बढ़ाऊँगा तो आवाज़ बढ़ जाएगी। यानी मैंने 125 पे इसको रखा हुआ है। आपको दोस्तों शुरू में 125 करके देख लेना है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर मैं एक वीडियो चला लेता हूँ, कोई भी वीडियो मैं चला लेता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर एक वीडियो ये वाली ले ली, शॉर्ट वीडियो मैंने ये वाली चला ली। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी जो है आवाज़ है तो इतनी है। आपने सुना दोस्तों, अब मेरे फ़ोन की इतनी आवाज़ आ रही है। ये दोस्तों मैंने इसको ओपन कर लिया तब जाकर इसकी आवाज़ आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, अगर मैं इसकी आवाज़ पूरी कम कर देता हूँ तो यहाँ पर आपको नॉर्मल आवाज़ हो जाएगी। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे मैंने जो 125 पे किया हुआ है, मैं इसको दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल पूरा कम कर दूंगा, और यहाँ पर मैं एक बार पीछे जाऊँगा और आपको दोस्तों यहाँ पर फिर से अपना यूट्यूब ओपन करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप इसकी जो है आवाज़ सुनेंगे। दोस्तों कितनी आवाज़ यहाँ पर आपको सुनने को मिलेगी, थोड़ा सा प्रोसेसिंग ले रहा है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जो इसको ओपन कर लिया, मैं एक बार आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ। आपने देखा दोस्तों इतनी आवाज़ की आ रही है। मैं यहाँ पर दोस्तों इसकी आवाज़ आपके सामने बढ़ाकर दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको यहाँ पर कम किया हुआ है। यहाँ पर मैं इसको इतना करके यहाँ से 150 कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों अभी आप देख रहे हैं कितनी आवाज़ मेरे फ़ोन की जो है हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको ऑन किया तो देखा दोस्तों आपने मेरे फ़ोन की कितनी आवाज़ बढ़ चुकी है। यहाँ पर मैं एक बार फिर आपको मैं लाइव प्रूफ दिखाऊँ। यहाँ पर मैं इसको पूरा कम कर देता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे, देखा दोस्तों आपने मेरे फ़ोन की जो है कई गुना आवाज़ बढ़ चुकी है। दोस्तों इस तरीके से आप भी इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके अपने फ़ोन की जो आवाज़ है 50, 60, 70 गुना और तेज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको इसमें एक कारण बताऊंगा, इसकी जो है आपको यहाँ पर 175 इसको नहीं करना है। दोस्तों आपको क्या करना है, इसको 125 या 150 पर ही रखना है। आप इसको 175 कर लेते हो तो हो सकता है दोस्तों आपका फ़ोन का जो स्पीकर है वो ख़राब हो जाए। आपको दोस्तों थोड़ा थोड़ा बढ़ाकर देखना है। अगर आपके फ़ोन की आवाज़ यहाँ तक ठीक हो जाती है तो ठीक है, वरना आप इसको यहाँ कर सकते हैं। वीडियो परसेंट में अच्छी तो वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ये जो एप्लीकेशन दोस्तों ये 100% वर्क करती है, हर फोन में वर्क करेगी। मिलेंगे फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।